हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक अनबॉक्सिंग वीडियो। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो मैं फ़्लिपकार्ट से एक कुर्ता परचेज़ की थी जो अभी आ गई है। मैं इसे 20 जुलाई को ऑर्डर की थी, ऑफ़र चल रहा था उस टाइम। ये नयो ब्रांड की कुर्ता है, ब्लू कलर में और प्रिंटेड पैटर्न में है। आप देख सकते हैं, इसका कलर बहुत ही खूबसूरत है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। ये मुझे डिस्काउंट में मिला था 658 रुपीज़ में। पहले इसका प्राइस समथिंग 800 रुपीज़ कुछ था। अभी मुझे कुछ सस्ता में मिल गया है, ऑफ़र चल रही थी इसलिए। तो ये स्मॉल साइज़ का है। ये क्रैब फैब्रिक का कुर्ता है, स्मूथ मटेरियल है। आप इसे इजली घर पे वॉश कर सकते हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं क्वालिटी काफ़ी अच्छी है ड्रेस की। और इसमें सिंगल क्लॉथ यूज़ किया गया है, डबल नहीं है। और ये कॉलर की डिज़ाइन है जो काफ़ी प्रिटी दिख रही है। और इधर ये पूरा ऊपर से नीचे तक बटन का डिज़ाइन है पिंक कलर में। और ये हैंड पे इस तरह का डिज़ाइन दिया गया है, कुछ अलग सा डिफरेंट डिज़ाइन है। फ्रंट से ये नी के ऊपर के लेंथ में आता है और पीछे से ये पूरा नीचे तक आता है। आप इसे वाइट कलर का या पिंक कलर का लेगिंग के साथ वेयर कर सकते हैं। और इधर इसका बैक साइड है, ये देखिए। पैटर्न इस ड्रेस की सेम है जैसा पिक्चर में दिखाया गया है, एज इट इज़ है। ये पहनने के बाद बहुत ही कंफर्टेबल लगता है, एकदम लाइट वेट लगता है। ये समर के लिए बहुत ही अच्छा है। तो अब मैं इसे पहनकर दिखाती हूँ। तो अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।